Hello friends, I am Dr. Rupa Gupta. In today's video, I am going to explain the principles of management. So, principle of management, as Henri Fayol, who was a French mining engineer, he is called the father of modern management, and due to his contribution in the development of managerial thoughts, he is known as a profounder of principle of management. He developed 14 principles of management in his famous book General and Industrial Administration, and therefore he is known as a father of principle of management. Let us discuss the 14 principles of management. Before that, I want to explain what is the literal meaning of principle. So a principle refers to a fundamental truth, aisa truth jisko hum change nahi kar sakte, and the whole universe accept this fundamental truth because it is the base of management. In the same manner, it establishes cause and effect relationship between two or more variable under given situation, and they serve as a guide to thought and actions. Yes, जब हमारे life में principles होते हैं तो ये हमारे thoughts और actions को guideline provide करते हैं. Means principles are the guide of our thoughts and actions. And dear friends, these principles are derived from these two concepts, that is on the basis of observation and analysis and by conducting experimental studies. As we know very well that कि जब भी सिद्धांत का जन्म होता है तो सिद्धांत का जन्म ऐसे ही नहीं होता है. प्रिंसिपल बनने के पूर्व उसकी कई सारी स्टेजेस होती है, अवस्थाएं होती है, जैसे कि ऑब्जर्वेशन. उस ऑब्जर्वेशन के बाद उसका एनालिसिस किया जाता है. उसी के साथ साथ एक बहुत ही इफेक्टिव मेथड होती है, दैट इज एक्सपेरिमेंट. हमें पता है कि एक्सपेरिमेंट में एक पर्टिकुलर कॉज होता है और उस कॉज के बेसिस पे उसका रिजल्ट निकलता है, दैट इज इफेक्ट. तो एक्सपेरिमेंट हमें बताता है कि कॉज और इफेक्ट क्या होता है, और इसी के आधार पर प्रिंसिपल जनरेट होती है. सो 14 प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट डिस्क्राइब बाय हेनरी फियॉल. The first is a division of labor. Next is a party of authority and responsibility. Principle of one boss. Principle of unity of direction. Principle of equity. Principle of order. Principle of discipline. Principle of initiative. Principle of fair remuneration. Principle of stability of tenure. Principle of scalar chain. Principle of subordination of individual interest to general interest. Principle of spirit de corps, and principle of centralization and decentralization. So let us these principles one by one. The first and the foremost principle is division of labor. हम देखते हैं कि organization में there are so many human resource are working, and therefore division of labor is very important task of management. So according to this principle, the work should be divided into different kinds, such as technical, financial, commercial, security operations, accounting and managerial. ऑर्गेनाइजेशन में बहुत अलग अलग तरह के कार्य होते हैं. उन कामों को जब हम अलग अलग उनके डिपार्टमेंट्स के अकॉर्डिंग उनका बाइफर्केशन करते हैं, उनका डिवीजन करते हैं, तो इससे एम्प्लॉयज की इफिशिएंसी रेज होती है और वर्क करना भी काफी इजी हो जाता है. इन द सेम मैनर द डिवाइडेड वर्क शुड बी असाइन टू डिफरेंट एम्प्लॉयज एज पर देयर कैपेसिटीज, skills and interests, because like there is a one quote in
संस्कृत कि डिफरेंट माइंड डिफरेंट आइडिया, काफी मैन पावर होता है ऑर्गेनाइजेशन में, उनकी आइडियाज अलग होती है, उनकी कैपेबिलिटीज अलग होती है, उनका पोटेंशियल अलग होता है, उनकी स्किल्स अलग होती है। तो स्किल कैपेसिटीज एंड इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग अगर हम वर्क को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं तो हमारे पास स्पेशलाइजेशन आ जाता है। और जब किसी ऑर्गेनाइजेशन के पास स्पेशलाइजेशन की क्वालिटी आ जाती है तो ऑटोमेटिकली उस पर्टिकुलर वर्क की एक्यूरेसी इंप्रूव होती है, एम्प्लॉयज की परफॉर्मेंस भी इंप्रूव होती है एंड इकोनॉमी इन स्पेयर ऑफ बिजनेस, और बहुत ही अच्छी तरह से हम अपने वर्क को परफॉर्म कर सकते हैं। सो स्पेशलाइजेशन इंक्रीजेस इफिशियंसी एंड इंप्रूव द प्रोडक्टिविटी एंड द प्रॉफिटेबिलिटी ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन, एंड देयरफॉर डिवीजन ऑफ लेबर इज इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट, एंड एवरी सक्सेसफुल मैनेजर हैज टू यूज दिस प्रिंसिपल। नाउ द अनदर इज प्रिंसिपल ऑफ पार्टी ऑफ अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी। देयर इज अ वन कोट इन संस्कृत, संगे खलु शक्ति ही, यूनिटी इज अ स्ट्रेंथ। दिस इज अ फेमस कोट। विदाउट यूनिटी द सोसाइटी इज अ वीक, इफ वी आर यूनिटेड united we can achieve our goal and target very easily. Therefore authority is the right to take decision, yes, and authority, always remember, authority never comes single, it comes with responsibility. जब आपके पास कोई authority आती है, अधिकार आती है, आते हैं, तो उसी के साथ साथ आपके पास कई तरह की responsibilities भी आती है. Okay, so the manager should be given required authority to get the work done from his subordinates or juniors and should be made responsible for the work assigned to him. That is authority. And he should also have concern authority if anyone is made responsible. And if we see the literal meaning of authority, so authority refers to the right of superiors. जो हमारे superiors होते हैं, हमारे boss होते हैं, ये उनका right होता है. And what is meaning by responsibility? Responsibility means obligation for the performance of job assigned. आपको जो job assign किया गया है, उसका properly and systematically performance करना, ये आपकी duty होती है. It is a part of your duties. It is a part of your obligation. And therefore, there should be balance between authority and responsibility. और इसीलिए अथॉरिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी में बैलेंस होना चाहिए, संतुलन होना चाहिए. अगर अथॉरिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी में मिसमैच हो जाता है तो इररिस्पॉन्सिबल बिहेवियर ऑर्गेनाइजेशन में अराइज होता है, एंड इट इज वेरी हार्मफुल फॉर द ग्रोथ एंड द डेवलपमेंट ऑफ ऑर्गेनाइजेशन. और इसीलिए जो सक्सेसफुल मैनेजर होते हैं, मैनेजमेंट करते समय वो हमेशा इन बातों का ध्यान रखते हैं कि उनके अधिकारों में और उनकी जवाबदारियों में संतुलन रहे, ताकि उन्हें जो टास्क असाइन किया गया है उस टास्क को वो बहुत ही अच्छी तरह से कंप्लीट करें. एंड देयरफॉर देयर शुड बी अ बैलेंस बिटवीन अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी. नाउ प्रिंसिपल ऑफ वन बॉस, इट इज नथिंग बट प्रिंसिपल ऑफ यूनिटी ऑफ कमांड. यस, हम ऑर्गेनाइजेशन में वर्क करते हैं. जस्ट इमेजिन, आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में वर्क कर रहे हो और आपके आपको अगर एक से ज्यादा आपके बॉस है, और आपके जो बॉस है, आपके जो सीनियर है, आपका हर सीनियर आपको ऑर्डर दे रहा है करने की, बट यू आर द सिंगल वन, तो आप डिस्टर्ब्ड हो जाओगे. और इसीलिए प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट क्या कहता है कि वन बॉस होना चाहिए, बॉस का एक ऑर्डर होना चाहिए. अगर आपको बहुत सारे सुपीरियर्स ऑर्डर देते हैं तो आप उस वर्क को कंप्लीट करने में अनेबल रहोगे, अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाओगे. सो अकॉर्डिंग टू दिस प्रिंसिपल, ईच मेंबर ऑफ ऑर्गेनाइजेशन शुड रिसीव ऑर्डर्स फ्रॉम वन सुपीरियर्स ओनली.
and it helps in managing conflicts and solving disputes among people in the organization. Yes, अगर principle of one boss होता है organization में, तो organization में किसी भी तरह के managerial conflicts नहीं हो सकते. In case अगर conflicts arise भी हो जाए, विवाद उत्पन्न भी हो जाए, तो उसे हम smoothly handle कर सकते हैं, because we have one boss और हमें एक boss की ही order follow करनी है. तो principle of management कहता है कि यूनिटी ऑफ कमांड होनी चाहिए. इंप्लॉइज को आदेश हमेशा उसके बॉस से मिलना चाहिए, सिंगल बॉस से मिलना चाहिए. एंड देयर आर सम प्रिकॉशंस आल्सो, ड्यूअल सबऑर्डिनेशन शुड बी अवॉइडेड. अगर हमें मैनेजमेंट अच्छे से करना है तो ड्यूअल सबऑर्डिनेशन नहीं होना चाहिए. और अगर इस तरह से हमारा वर्क स्मूथली चलता है तो ऑर्गेनाइजेशन में या इंटरप्राइज में डिसिप्लिन होता है, स्टेबिलिटी होती है और ऑर्डर एग्जिस्टेंस प्रॉपरली वर्क करते हैं. सो दिस इज आल्सो इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट, दैट इज यूनिटी ऑफ कमांड. नाउ द नेक्स्ट इज यूनिटी ऑफ डिरेक्शन. यस, प्रॉपर डिरेक्शन, प्रॉपर डेस्टिनेशन. अगर हमें डिरेक्शन प्रॉपरली मिलता है तो हम सही समय पर अपने डेस्टिनेशन तक पहुंच पाएंगे. एंड दैट इज व्हाई वन हेड वन प्लान, दिस कंसेप्ट इज इंपॉर्टेंट, कि हमारा एक हेड होता है, एक प्रमुख होता है और उसकी प्लानिंग भी एक होती है. सो डायरेक्शन इज अ बेस ऑफ मैनेजमेंट. अगर हमारे पास एक उचित दिशा नहीं होगी तो हम अपने गोल, मिशन, ऑब्जेक्टिव्स को अचीव नहीं कर पाएंगे. सो दिस प्रिंसिपल स्टेट्स दैट देयर शुड बी वन हेड प्लान इन एवरी ऑर्गेनाइजेशन एंड ईच ग्रुप इन द ऑर्गेनाइजेशन शुड हैव द सेम ऑब्जेक्टिव्स. And the group should be directed by one manager using a single plan. So, one head, one plan. This is most part of unity of direction. And it is related, activities should be grouped together. जितने भी organization में employees work करते हैं, उनमें groupism होना चाहिए, उनमें unionism होना चाहिए. And that is why without unity of direction, unity of action cannot be achieved. अगर हमारे पास proper direction होगा तभी तो हमारे actions में unity होंगी. And if unity of command is not possible without unity of direction, and we know very well कि अगर unity of direction ही नहीं है तो unity of command नहीं हो सकते है, क्योंकि unity of direction and unity of command both are the पार्ट ऑफ अ सिंगल कॉइन, एक ही सिक्के के दो पहलू है. अगर हमें यूनिटी ऑफ डायरेक्शन देना है तो यूनिटी ऑफ कमांड भी जरूरी होती है. नाउ द अनदर प्रिंसिपल इज प्रिंसिपल ऑफ ऑर्डर, इट इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट, ऑर्डर शुड बी देयर. दिस प्रिंसिपल इज बेस्ड ऑन ए प्लेस फॉर एवरीथिंग एंड एवरीथिंग इन इट्स अ प्लेस. So according to this principle, human resources and materials should be in the right place at right time for maximum efficiency. Yes, this principle is totally related to a particular place. And what is management? If we see the concept of management, so management is nothing but the coordination between human resources and material. अगर मैन पावर और मटेरियल में, भौतिक संसाधनों में कोऑर्डिनेशन होता है तभी तो प्रॉपर ऑर्डरिंग की जाएंगी. सो ऑर्डर इज आल्सो इंपॉर्टेंट पार्ट. सो अरेंजमेंट ऑफ थिंग इज कॉल्ड मटेरियल ऑर्डर, प्लेसमेंट ऑफ पीपल इज कॉल्ड सोशल ऑर्डर, एंड मटेरियल ऑर्डर शुड बी सेफ, एप्रोप्रिएट एंड स्पेसिफिक प्लेस फॉर एवरी आर्टिकल. एंड वॉट इज सोशल ऑर्डर? Selection and appointment of most suitable person on the suitable job. And that is why the management of human resource and the management of material is a base of principle of order.
Now the another principle is discipline, principle of discipline, अनुशासन. अगर हमारे जीवन में अनुशासन होता है तभी हमारे जीवन की प्रगति हो सकती है. Now I want to quote here one quote, that is man makes habits then habit makes a man. पहले इंसान अपनी आदतों को बनाता है और बाद में वही आदतें उस इंसान का उज्जवल भविष्य बनाती है. इसी तरह से ऑर्गेनाइजेशन में वर्क करते समय डिसिप्लिन होना चाहिए. इफ देयर इज नो डिसिप्लिन, इफ देयर इज नो रूल्स एंड रेगुलेशन प्रोटोकॉल्स, देयर इज नो यूनिटी, देयर इज नो प्रॉपर डायरेक्शन एंड देयरफॉर द प्रिंसिपल ऑफ डिसिप्लिन इज वेरी इंपॉर्टेंट व्हाइल डूइंग द मैनेजमेंट. सो सिंसियरिटी, obedience, respect of authority and observance of rules and regulations of the enterprise. And subordinates should respect their superiors and obey their orders. Yes, आपके subordinates को अपनी superiors की orders को follow करना चाहिए. जिससे क्या होता है, इंटरप्राइज या ऑर्गेनाइजेशन में जितनी भी वर्किंग होती है वो स्मूथली होती है. बहुत ही सिस्टमैटिकली और गुड मैनर में हम ऑर्गेनाइजेशन में वर्क कर सकते हैं और जिससे म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग मेंटेन रहती है. सो डिसिप्लिन कैन बी इन्फोर्स्ड इफ गुड सुपीरियर्स, डिसिप्लिन कैन बी इन्फोर्स्ड इफ क्लियर एंड फेयर एग्रीमेंट्स विद वर्कर्स. Discipline can be enforced if sanctions are judiciously applied. So therefore, the principle of discipline is also important. Now, principle of initiative. Initiative is important. So initiative means thinking of new ideas or taking the first step. And initiative is nothing but creativity. अगर ऑर्गेनाइजेशन में क्रिएटिव माइंड्स होते हैं, क्रिएटिव आइडियाज होती है, तो ऑर्गेनाइजेशन का डेवलपमेंट स्पीड से होता है. सो इट ऑल्सो रेफर्स टू वॉलेंटरली टू डू द वर्क इन एन इनोवेटिव वे, अपनी इच्छा से, क्योंकि हम किसी को जोर जबरदस्ती नहीं कर सकते. हम ऑर्गेनाइजेशन में वर्क कर रहे हैं. And we should know our duties and responsibility. If we are working in a certain organization or company or particular place, we should know our duties and responsibility and initiate actions without being asked to do. So according to this principle, the manager should encourage the employees to take initiative. And manager is the ideal person for here. Agar manager ही इनिशिएटिव लेने वाला होगा तो उसके जो फॉलोवर होंगे, उसके जो सबऑर्डिनेट्स होंगे, डेफिनेटली वे उस मैनेजर को फॉलो करेंगे. सो क्या होता है, अगर ऑर्गेनाइजेशन में इनिशिएटिव का प्रिंसिपल इंप्लीमेंट होता है तो दिस हेल्प्स ऑर्गेनाइजेशन टू ग्रो एंड इन क्रिएटिंग हेल्दी ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर. हमारे ऑर्गेनाइजेशन में हेल्दी कल्चर रहेगा. नाउ प्रिंसिपल ऑफ फेयर रेम्यूनरेशन. विदाउट रेम्यूनरेशन नो वन इज इंटरेस्टेड टू वर्क विद और वर्क टू एनी ऑर्गेनाइजेशन. सो रेम्यूनरेशन इज द प्राइस फॉर सर्विसेज रिसीव्ड. किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में जब मैन पावर वर्क करता है तो वहां उसे उसकी सर्विसेज के लिए रेम्यूनरेशन मिलता है, जिसे हम प्रतिफल बोल सकते हैं, जिसको हम सैलरी बोल सकते हैं. फॉर एग्जांपल, लेबर्स को वेजेस दिया जाता है उसके फिजिकल एफर्ट्स के लिए, और जहां मेंटल एफर्ट्स किए जाते हैं वहां पे सैलरी प्रोवाइड की जाती है. So employees must be paid appropriate or fair remuneration to keep them satisfied financially as well as to retain them for long span of time within the organization. अगर
हमें हमारी ऑर्गेनाइजेशन को बहुत ही अच्छी तरह से रन करना है तो एम्प्लॉइज को, हमारे सब ऑर्डिनेट्स को खुश रखना होगा। और इसके लिए मैनेजमेंट में कहा जाता है कि ऑर्गेनाइजेशन में वर्क करने वाले जितने भी एम्प्लॉइज होते हैं, सब ऑर्डिनेट्स होते हैं, असिस्टेंट होते हैं, उनको उनके प्रॉपर वर्क के लिए फेयर रेमुनरेशन, प्रॉपर रेमुनरेशन देना चाहिए। क्या होता है इससे, अगर हम फेयर रेमुनरेशन देते हैं तो हमारी ऑर्गेनाइजेशन में हमारे एम्प्लॉयज के साथ में रिलेशंस अच्छे रहते हैं। और ऑफ कोर्स इट इज अ बेस ऑफ डेवलपमेंट, सो मैनेजमेंट क्रिएट्स हार्मोनियस रिलेशनशिप एंड प्लीजिंग एटमॉस्फेयर ऑफ वर्क। सब खुश रहेंगे और अच्छी तरह से डेडिकेशन और डिवोशन से अपने वर्क को परफॉर्म करेंगे। एंड देयरफॉर द प्रिंसिपल ऑफ फेयर रेम्यूनरेशन इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट व्हाइल डूइंग द मैनेजमेंट। नाउ स्टेबिलिटी ऑफ टेन्यूअर, दिस इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट प्रिंसिपल। व्हाट इज स्टेबिलिटी ऑफ टेन्यूअर? So, while recruiting or appointing an employee, the management should assure the stability of tenure or job security to the employee. For example, हमारी एक organization है और हम organization में employees को recruit करना चाहते हैं, उनको appoint करना चाहते हैं, लेकिन हमारी organization में कोई एम्प्लॉई, कोई पर्सन, कोई कैंडिडेट कब वर्क करना चाहेगा? जब उसकी जॉब सिक्योरिटी होगी, जब उस जॉब का एक पर्टिकुलर पीरियड होगा, उसका फेयर रेम्यूनरेशन होगा, पर्टिकुलर टाइम दिया जाता है, तभी कोई हमारे साथ में वर्क करना पसंद करेगा। तो क्या होता है स्टेबिलिटी ऑफ टेन्यूअर से? दिस क्रिएट्स अ सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस अमंग द एम्प्लॉइज। ऑर्गेनाइजेशन में वर्क करने वाले जितने भी इंप्लॉयज होते हैं वो बिलोंगिंगनेस की फीलिंग से अर्थात अपनेपन की भावना से वर्क करेंगे। एंड मनी स्पेंट ऑन ट्रेनिंग द वर्क विल गो वेस्ट। अगर ऑर्गेनाइजेशन में स्टेबिलिटी ऑफ टेन्यूअर नहीं होता है तो हम इंप्लॉयज की ट्रेनिंग के ऊपर जितना भी खर्च करते हैं वो फुटाइल हो जाएगा, वो वेस्ट हो जाएगा। एंड देयर फोर while doing the management we have to follow the principle, that is stability of tenure. So stability of job creates team spirit and a sense of belongingness among workers and therefore ultimately increase the quality as well as quantity of work. Agar hamari organization mein जितने भी इम्प्लॉयज है अगर वो बिलोंगिंगनेस की फीलिंग से वर्क करते हैं तो उस ऑर्गेनाइजेशन की क्वालिटी एंड क्वांटिटी ऑफ वर्क में डेफिनेटली इम्प्रूवमेंट होता है। स्केलर चेन, प्रिंसिपल ऑफ स्केलर चेन। सो स्केलर चेन मींस द हायरार्की ऑफ अथॉरिटी from the top level to the lower level for the purpose of communication. Yes, communication is a base of management. And हम देख रहे हैं कि scalar chain जो होती है इसमें communication बहुत ही important होता है, top level management से लेकर तो low level management तक। यदि organization में scalar chain होती है तो इसका advantage ये होता है the orderly flow of information and communication, हमारी जो authorities है, हमारी जो superiors है, हमारी जो boss है, उनसे मिलने वाली instructions का properly follow होगा। So every orders, instructions, etc. has to pass through scalar chain. As you are observing, this is the image of chain. यहाँ एक श्रृंखला दी गई है, एक chain दी गई है, जिसमें वो एक दूसरे से connected है। आपके बॉस से जो ऑर्डर मिलती है आप उसको फॉलो करते हो, आप अपने सबऑर्डिनेट्स को सेम इंस्ट्रक्शन पास करते हो। सो फॉर द सेक ऑफ कन्वीनियंस एंड अर्जेंसी दिस पाथ कैन बी कट, दिस शॉर्टकट गैंग प्लंक। या अगर स्केलर चेन होती है तो मिस कम्युनिकेशन नहीं हो सकता, किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम्स अराइज नहीं हो सकती।
So for avoiding this longer chain and to take quick decisions, cross communication or direct communication is followed by various organizations, which is known as a gangplank. Miscommunication को avoid करना ही gangplank का important purpose होता है. So gangplank क्या करता है? Gangplank avoids delay, but it must be done with proper permission of the authorities. यहाँ authorities की proper permission ली जाती है. And therefore scalar chain is also important while doing the management. Now the another principle is subordination of individual interest to general interest. So according to this principle, the interest of an individual must be given less importance than the interest of the organization. Yes. जब हम किसी ऑर्गेनाइजेशन में वर्क करते हैं तो वहां पे हमारे व्यक्तिगत हित को अवॉइड करना चाहिए. हमने ऑर्गेनाइजेशन के बारे में सोचना चाहिए. ऑलवेज थिंक बिग. हमेशा दूसरों के बारे में सोचना चाहिए. हम जिस ऑर्गेनाइजेशन के साथ वर्क कर रहे हैं वहां पर हमारा डेडिकेशन डिवोशन होना चाहिए. वहां पे हमने ड्यूटीज एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज को बहुत ही अच्छी तरह से निभाना चाहिए. सो एन ऑर्गेनाइजेशन इज मच बिगर देन द इंडिविजुअल. यस, बिकॉज इन ऑर्गेनाइजेशन देयर आर सो मेनी पीपल आर वर्किंग. देयर आइडियाज आर डिफरेंट. टास्क इज ऑल्सो डिफरेंट. And as far as possible, reconciliation should be achieved between individual and group interest. In case अगर conflict हो जाता है तो individual must sacrifice for bigger interest. अगर हमारी व्यक्तिगत interest, हमारा व्यक्तिगत हित अगर organization के हित से mismatch हो रहा है तो ऐसी condition में हमने sacrifice करना चाहिए. तो इसके लिए हमारा एटीट्यूड कैसे होना चाहिए? सो इन ऑर्डर टू अचीव दिस एटीट्यूड एम्प्लॉय शुड बी ऑनेस्ट एंड सिंसियर. हमने ऑनेस्ट और सिंसियर होना चाहिए. हमने प्रॉपरली एंड रेगुलरली अपने वर्क को परफॉर्म करना चाहिए. रिकंसिलिएशन ऑफ म्यूचुअल डिफरेंसेस. अगर हमारे म्यूचुअल डिफरेंसेस में कुछ प्रॉब्लम आता है तो म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से कोऑर्डिनेशन से हमने उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की कोशिश करनी चाहिए. अगर हम लाइफ में एक सक्सेसफुल मैनेजर बनना चाहते हैं, जरूरी नहीं कि आप किसी ऑर्गेनाइजेशन के बारे में ही सोचो. अगर आप पर्सनल लाइफ में भी सक्सेसफुल होना चाहते हो तो हमेशा हमने ग्रुप इंटरेस्ट को जनरल इंटरेस्ट को इम्पोर्टेंस देना चाहिए. देन ओनली यू विल बिकम अ सक्सेसफुल लीडर एंड अ गुड लीडर. जो गुड लीडर होता है हमेशा उसके फॉलोवर उसे फॉलो करते हैं. एंड ऑन द बेसिस ऑफ दिस प्रिंसिपल ओनली अगर आप एक सक्सेसफुल लीडर बनना चाहते हो तो इस प्रिंसिपल को अप्लाई करके आप बन सकते हो. नाउ द अनदर इज प्रिंसिपल ऑफ स्पिरिट डी कॉर्प्स. दैट इज यूनिटी, टीम स्पिरिट. एंड टीम स्पिरिट इज इंपॉर्टेंट. मैनेजमेंट ऑफ एनी ऑर्गेनाइजेशन इज अ ग्रुप एक्टिविटी. हम मैनेजमेंट अकेले नहीं कर सकते हैं. इफ वी सी द लिटरल मीनिंग ऑफ मैनेजमेंट, टू मैनेज अ मैन, टू मैनेज अ मटेरियल थिंग्स, टू मैनेज अ मैन पावर एंड रिसोर्सेस इज नोन एज अ मैनेजमेंट. सो मैनेजमेंट इज नथिंग बट इट इज अ ग्रुप एक्टिविटी. एक में का सहाय करु अवगे धरु सुपंथ. एक दूसरे की मदद करें तो हम अच्छी तरह से अपने टारगेट को अचीव कर सकते हैं. सी द इमेज. एक एप्पल दिख रहा है और आपको दो एंट दिख रहे हैं. वन एंट इज नॉट एबल टू मूव दैट एप्पल. तो व्हाट द बोथ एप्पल्स सॉरी बोथ एंट्स आर डूइंग, दे आर यूजिंग देयर पावर. और दोनों मिलके हम देख रहे हैं कि उस एप्पल को उठा रहे हैं. इट इज पॉसिबल ऑन द बेसिस ऑफ टीम वर्क. हम टीम वर्क
के बेसिस पे इम्पॉसिबल वर्क को भी पॉसिबल कर सकते हैं, क्योंकि हमारे चार हाथ हो जाते हैं. सो इंटरेस्ट ऑफ द अंडरटेकिंग इन द लॉन्ग टर्म, अगर हम टीम वर्क करते हैं तो लॉन्ग पीरियड तक हम एग्जिट कर सकते हैं. द मैनेजर शुड इन्फ्यूज टीम स्पिरिट एंड बिलोंगिंगनेस, और ये मैनेजर की मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि ऑर्गेनाइजेशन में वर्क करने वाले सभी एम्प्लॉयज को यूनाइटेड रखे, अपनीपन की भावना से काम करे. सो स्पिरिट द कॉर्प्स फॉलोइंग स्टेप्स शुड बी अंडरटेकन. अगर हम टीम स्पिरिट का प्रिंसिपल ऑर्गेनाइजेशन में फॉलो करते हैं तो हमें इन बातों को ध्यान में रखनी चाहिए. प्रॉपर कोऑर्डिनेशन होना चाहिए एंड शुड बी इंकरेज टू डेवलप इनफॉर्मल रिलेशंस अमंग देमसेल्फ. समटाइम्स इनफॉर्मल रिलेशंस आर ऑल्सो इम्पॉर्टेंट. अगर हम हमेशा ही फॉर्मेलिटीज को लेके रहेंगे तो टीम स्पिरिट क्रिएट नहीं हो सकती है, एंड देयरफॉर इनफॉर्मल रिलेशंस आर ऑल्सो प्ले इम्पॉर्टेंट रोल इन ऑर्गेनाइजेशन. क्रिएट इंथुजियाज्म एंड कीननेस अमंग सबऑर्डिनेट्स. यस, हमेशा ऑर्गेनाइजेशन में ऊर्जापूर्ण, ऊर्जा से भरा हुआ एटमॉस्फियर होना चाहिए, और मैनेजर ही ऐसा कर सकता है. एंड एम्प्लॉयज शुड बी रिवॉर्डेड प्रॉपर टाइम पे. एम्प्लॉयज को प्रॉपर रिवॉर्ड देना चाहिए. इट इज नॉट नेसेसरी द रिवॉर्ड शुड बी ओनली इन मॉनिटरी फॉर्म. हम उन्हें अप्रिशिएट भी कर सकते हैं अगर ऑर्गेनाइजेशन में एम्प्लॉयज अच्छा वर्क कर रहे हैं, अपनी यूनिक आइडियाज शेयर कर रहे हैं. तो एक सक्सेसफुल मैनेजर, एक अच्छा मैनेजर हमेशा उसे अप्रिशिएट करता है, उसे रिवॉर्ड देता है. एंड देयरफॉर द प्रिंसिपल ऑफ टीम स्पिरिट और द प्रिंसिपल ऑफ स्पिरिट डी कॉर्प्स इज वेरी इंपॉर्टेंट. एंड द लास्ट एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल, दैट इज प्रिंसिपल ऑफ सेंट्रलाइजेशन एंड प्रिंसिपल ऑफ डिसेंट्रलाइजेशन. सो वॉट इज सेंट्रलाइजेशन? सेंट्रलाइजेशन इज नथिंग बट कॉन्सेंट्रेशन ऑफ अथॉरिटी एट द टॉप लेवल. All powers are centralized. And what is decentralization? Disposal of decision-making authority to all the levels of organization. Simply, हम देखते हैं कि centralization क्या होता है. केंद्रीकरण, एक केंद्र होता है जहां पर टॉप लेवल की जितनी भी पावर्स होती है, जितनी भी अथॉरिटीज होती है, जितने भी अधिकार होते हैं, वो एक केंद्रित होते हैं. लेकिन विकेंद्रीकरण, दैट इज डिसेंट्रलाइजेशन में क्या होता है, मैनेजर जितने भी लेवल ऑफ मैनेजर मैनेजमेंट होती है, लाइक टॉप लेवल मैनेजमेंट, मिडल लेवल मैनेजमेंट एंड लो लेवल मैनेजमेंट, हर लेवल पे वो अपने डिसीजंस के बेसिस पे अपनी अथॉरिटी को बाइफरकेट कर देता है. तो मैनेजमेंट करते समय कई बार प्रिंसिपल ऑफ सेंट्रलाइजेशन इंपॉर्टेंट होता है, बट कई बार ऑर्गेनाइजेशन में ऐसी सिचुएशंस अराइज हो जाती है कि हमें प्रिंसिपल ऑफ डिसेंट्रलाइजेशन भी यूज करना होता है. सो देयरफॉर देयर शुड बी प्रॉपर बैलेंस बिटवीन सेंट्रलाइजेशन एंड डिसेंट्रलाइजेशन. और एक अच्छा मैनेजर, एक अच्छा प्रबंधक हमेशा सेंट्रलाइजेशन और डिसेंट्रलाइजेशन के बारे में विचार करता है और प्रॉपर टाइम पे उनका यूटिलाइजेशन करता है. सो प्रिंसिपल ऑफ सेंट्रलाइजेशन, द अथॉरिटी इज कॉन्सेंट्रेटेड ओनली इन फ्यू हैंड्स. एंड इन डिसेंट्रलाइजेशन द अथॉरिटी इज डिस्ट्रीब्यूटेड टू ऑल द लेवल ऑफ मैनेजमेंट. सो नो ऑर्गेनाइजेशन कैन बी कंप्लीटली सेंट्रलाइज और डिसेंट्रलाइज. हम किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को फुल्ली सेंट्रलाइज या फुल्ली डिसेंट्रलाइज नहीं बोल सकते हैं. एक सक्सेसफुल ऑर्गेनाइजेशन वही होता है जहां पर सेंट्रलाइजेशन और डिसेंट्रलाइजेशन दोनों भी एक साथ वर्क करते हैं. सो अकॉर्डिंग टू दिस प्रिंसिपल देयर शुड बी अ बैलेंस बिटवीन सेंट्रलाइजेशन एंड decentralization. So, thank you so much.